दोस्तों यदि आपको बहुत अधिक खांसी आ रही है, जी हाँ दोस्तों खांसी, और आप खांस खांस के दुखी हो गए, दूसरा व्यक्ति भी परेशान हो गया, आपने बहुत अधिक सिरप सिरप पी ली, दवाइयां खा ली, लेकिन आराम नहीं मिला, तो आज जो पॉइंट लाया हूं ना, उस पर कलर और मैग्नेट लगाने से आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। दोस्तों वो पॉइंट देखिए, हमारी इस फिंगर में पड़ेगा, मिड में, फर्स्ट ज्वाइंट के मिड में। इस पॉइंट का नाम है SP5। आपने क्या करना है, कलर थेरेपी में रेड कलर डॉट कर देना दोनों साइड। कितनी देर? 40 मिनट। और यदि आप पावरफुल ट्रीटमेंट चाहते हैं तो इसके लिए मैग्नेट थेरेपी का व्हाइट वाला स्किन को टच करा देंगे, बाहर से हमें ये येलो दिखेगा। मैग्नेट्स मंगाने के लिए आप संपर्क कर सकते हैं 7840042753।